नमस्कार, माझं नाव शलाका. राष्ट्रकवी रामधारी सिंग दिनकर यांनी लिहिलेल्या रश्मिरथी या कर्णावर आधारित असलेल्या काव्यग्रंथाचे आपण श्रवण करीत आहोत. या काव्यग्रंथातील तृतीय सर्गाचा पहिला भाग म्हणजेच कृष्ण की चेतावनी आणि दुसरा भाग म्हणजेच कृष्ण कर्ण संवाद याचा पूर्वार्ध आपण ऐकला. या कवितेमध्ये आपण पाहिले की भगवान श्रीकृष्ण धृतराष्ट्राच्या दरबारातून बाहेर पडता क्षणी त्यांची भेट सर्वप्रथम कर्णासोबत होते व ते कर्णाला दुर्योधनाला सोडून येण्याची विनंती करतात. भगवान श्रीकृष्ण कर्णासमोर मातृप्रेम मिळण्याचे, बंधुप्रेम मिळण्याचे, वंशाचा राजा होण्याचे, सर्व धनसंपत्ती मिळण्याचे असे अनेक मोहाचे क्षण दाखवून त्यांना पांडवांच्या बाजूने आणण्याचा प्रयत्न करतात. यामध्ये कर्णाचा भूतकाळ, त्याची आई कुंतीवर असलेला त्याचा राग, त्याचे मित्र दुर्योधनावर असलेले प्रेम श्रोत्यांना अंगावर शहारे आणणारे आहे. असे हे उत्तम, भावविवश आणि अत्यंत सुंदर असे हे काव्य ऐकण्यासारखे आहे. तर आज तुमच्या समोर सादर करीत आहे रश्मिरथी या काव्य ग्रंथातील तृतीय सर्गाचा दुसरा भाग कृष्ण कर्ण संवाद याचा उत्तरार्थ. सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षणिक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा, बड़ी यह माया है जो कुछ भी आपने बताया है. दिनमणि से सुनकर यही कथा भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा. जब ध्यान जन्म का धरता हूँ उन्मन यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल निस्तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है. सेवती मांस दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, फिर आती उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं. हे कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए. सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुलपाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी. पत्थर समान उसका ही था, सुध से समाज बढ़कर प्रिय था. गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छुपा करके, दुश्मनों का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया. माँ का पय भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने. वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भो मुझ पर तनी रही. कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता. मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था. पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं. मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था. सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा. छिपकर भी तो सूधी ले न सकी, छाया आंचल की दे न सकी. पापाश तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली. कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही. क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है. क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धनधाम गवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर. नारियां सदैव हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है. कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही. वह पाप अभी भी है मुझ में, वह शाप अभी भी है मुझ में. क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा. सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ. कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय. यह नूतन अभिनंदन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है. मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हो गए हित के कामी. पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषयक सदा बरसाता था. उस समय सुअंक लगा करके, आंचल के तले छुपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर. राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको. हे कृष्णा, जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए. धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ. किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमा वान किया. अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, जब भीतर टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन,
निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको न जन्म दिया उसने। है रूढ़ी कर्ण का रोम रोम, जानते असत्य सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुंह मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहसात सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे दूर यदि भाग जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझ पर धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। तुरंत गया जब राज्य मिला, यह कर्ण तो बड़ा पापी निकला। मैं ही नहीं सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, सम्मत अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा संसार मुझ पर थूकेगा। तप त्याग शील जप याग दान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न करण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन अब नौका तट छोड़ चली है, किसको पता किस ओर चली है। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुल तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल में जो खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का दर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एकमात्र धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचलूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार था तो कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं कही गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती हर काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो खड़ा अलग कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु के छाव गही मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं मिट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कैसे इसे तोल सकते धन। धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों पर धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि वज्र चले दुर्योधन पर, बढ़कर ले लूं उसे अपने ऊपर। काट दूं उसके लिए अपना गला, चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज्य ताज। लड़ना पर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज्य चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं,
साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं, भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय, दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस इतना ही चाहता हूँ केवल, दान की देवी सरिता निर्मल, करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नरकर प्राप्त विभव, चिंता प्रभुत अत्यल्प हास, कुछ चाकचिक्य कुछ क्षण विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं, लाते हैं धन बिखराने को, पाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कणकाम शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में न गरुड़ होते हैं, कंचन पर कभी न सोते हैं। बसता वह कहीं पहाड़ों में, शैली की फटी दरारों में। होकर समृद्धि सुख के आधीन, मानव होता है नितक तपक्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। मानव विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी फूल छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतप अंतड़ में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावतों में, पीते जो वारी प्राप्तों में, सारा आकाश अयन जिनका, विपदर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फड़ी बन छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिशाप काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रहकर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरंत में कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब से नहीं कीजिए केशव। धनुक की डोर तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसी हो उसे दबा रहिए। युधिष्ठिर उसे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे दे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न कभी वे छूट पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, शर से चरण स्पर्श होगा। जय हो दिनेश नभ में वीरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधेय उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य। कुरुपति का ही नहीं है तू प्राण, नरता का तू है भूषण महान।